सब भाइयों को राम राम। ये भाई जी हमारा श्री जंगरोधक की जो हमने एजेंसी ले रखी है और साथ में रूफोन है उनका सीमेंट, बहुत अच्छा सीमेंट है। ये हमने सीमेंट की ट्रॉली आई है हमारी, ये उतरेगी हमारी शॉप पे और ये बहुत बढ़िया रेट उतरने लग रहा है। पोर्शन के ऊपर बना रही है, 5 नंबर ही भर रही है। बजरी की 2 लेंटर है हमारे पास, एक सेकड़ा, एक सेक्टर 5। ठीक है मेरे भाई।